पहले गाइस आप ये सुनो, ये साउंड इफेक्ट है गाइस मैंने फ्री में डाउनलोड किए हैं और गाइस इन पर गाइस कभी भी गाइस कॉपीराइट नहीं आएगा। अगर गाइस वीडियो में गाइस साउंड इफेक्ट रहते हैं सो गाइस वीडियो गाइस काफी प्रोफेशनल लगता है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गाइस आपको साउंड इफेक्ट गाइस फ्री में कहां से डाउनलोड करना है। गाइस उन साउंड पर गाइस कभी भी गाइस कॉपीराइट नहीं आएगा। गाइस वो साउंड गाइस आपको गाइस यूट्यूब भी प्रोवाइड करता है। सो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर दे और कमेंट में जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर। सो गाइस अपना गाइस आपको क्रिएटर स्टूडियो गाइस ओपन करना है। सो गाइस ओपन करने के बाद गाइस यहाँ आपको दिखाई देगा गाइस म्यूजिक का ऑप्शन। सो गाइस आपको नीचे की ओर गाइस एक म्यूजिक का ऑप्शन दिखाई देगा। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दिखाई देगा म्यूजिक का ऑप्शन। इस पर गाइस आपको क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप क्लिक करते हो सो गाइस थोड़ा यहाँ पर लोड हो रहा है। सो गाइस यहाँ आपको देखने के लिए मिल जाता है म्यूजिक, साउंड इफेक्ट और स्टार्टेड। सो गाइस अगर आपको गाइस नो कॉपीराइट गाइस यहाँ से सॉन्ग लेना है सो गाइस आप ले सकते हो। सो गाइस हमको साउंड लेना है। सो गाइस यहाँ आप साउंड इफेक्ट पर गाइस क्लिक कर देंगे। सो गाइस यहाँ आपको बहुत सारे गाइस साउंड इफेक्ट देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर जो भी गाइस आपको चाहिए तो गाइस यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हो। जैसे गाइस मुझे चाहिए स्टार्ट कार। सो गाइस कुछ इस तरह से गाइस हम सर्च करेंगे। सो गाइस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सो गाइस ये गाइस बिल्कुल फ्री है गाइस, यहाँ से गाइस आप ले सकते हो गाइस और गाइस आपको कॉपीराइट स्ट्राइक गाइस कुछ भी नहीं आएगा। यहाँ से गाइस आप डाउनलोड कर सकते हो, वो भी गाइस फ्री में। डाउनलोड करने के लिए गाइस आपको सिंपली यहाँ आपको थोड़ा राइट साइड पर क्लिक करना है। सो गाइस आपको डाउनलोड बटन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। सो गाइस यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। इसी तरह से गाइस आप यहाँ से ले सकते हो गाइस साउंड। सो गाइस उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।